हेलो एवरीवन। सीएनसी का लेक्चर 4 जो है आपका लेक्चर 4 सम इम्पॉर्टेंट टाइप ऑफ ऑटोमेशन का जो है। ठीक, देखिए आज एफएमएस के बारे में बताना था। ठीक, परसों जो कल जो है हम आपको वो बता चुके थे, क्या कहते हैं, सी आई एम बता चुके थे, उससे पहले कैट कैम बताए थे। ठीक, आज हम एफएमएस के बारे में बताएंगे, तो आपका जो है मतलब चैप्टर लगभग ख़त्म ही हो जाएगा। ग्रुप टेक्नोलॉजी बचा रहेगा बताने के लिए। ठीक, बस फिर उसके बाद आपका जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उनको बता देंगे, कराते हुए चलेंगे। फिर उसके बाद आपका जो भी जो पूछना होगा आप लोगों को वो पूछ लीजिएगा। फिर आपका ये चैप्टर ये जो आपका सिलेबस है वो फिर क्लोज हो जाएगा। ठीक, सबसे पहले बात करेंगे एफएमएस है क्या। ठीक, देखिए एफएमएस का मतलब होता है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। ये क्यों लाया गया पहले ये भी समझ लीजिए। ठीक, देखिए अभी तक हम लोग क्या करते थे, जब प्रोडक्ट बनाने में बहुत ज़्यादा अग्रसर थे कि हम बहुत तेज़ी से प्रोडक्ट बनाएंगे और जो भी प्रोडक्ट बनेंगे उनको तेज़ी से आगे भेज करके, क्योंकि डिमांड के हिसाब से हम प्रोडक्ट को तेज़ी से बनाते थे। ठीक, अब इसमें होता क्या था कि कभी कदार जो है हम सीएनसी सिस्टम ऑटोमेशन में एक गड़बड़ी भी होती थी कि अगर आपका प्रोग्राम फीड करने में या फिर कहीं पे टूल में कहीं कुछ गड़बड़ी हो गई तो आपके सारे प्रोडक्ट बेकार हो जाते हैं। ठीक, तो उसी को सुधारने के लिए हम लोग जो है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम लाए कि आप लोग इसके अंतर्गत थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी अपने मैन्युफैक्चरिंग में दीजिए, जिससे जो होने वाली खराबी है उनको हम दूर कर सकें। ठीक, क्या है फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग? देखिए फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग का मतलब ये है कि जब हम कार्य करते हैं तो कार्य करने के दौरान कभी ऐसा होता है कि हमें अपने सिस्टम को थोड़ा सा रोकने की ज़रूरत पड़ती है, बीच में थोड़ा सा ब्रेक करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे हम देख सकें कि हमारे प्रोडक्ट सही बन रहे हैं कि नहीं, कहीं उसमें कोई ख़राबी तो नहीं है। ठीक, तो जो ऑपरेशन हो रहा है उन ऑपरेशन को रोक करके, या फिर जो जो आपका इंस्पेक्शन हो रहा है उन इंस्पेक्शन को रोक करके हम बीच बीच में अपने मेज़रमेंट को चेक करते हुए आगे जब बढ़ते हैं तो उसी को हम कहते हैं फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। ठीक, ये जो है बहुत मास प्रोडक्शन, देखिए जब तेज़ी से प्रोडक्शन होता है तभी ये सिस्टम यूज किया जाता है। ये नहीं कि आप दो तीन, यानी कि सिंगल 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 में प्रयोग नहीं होता है। आप ज़्यादा जब बनाएंगे तब वहाँ पे आपको फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम की आवश्यकता पड़ेगी। ठीक, तो सबसे पहले बात करेंगे थोड़ा सा कि सर ये फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम की परिभाषा क्या है। देखिए फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम की परिभाषा ये है कि जब, अगर आप लोग लिखना चाहते हैं तो लिख भी सकते हैं कि तेज़ी से ऑटोमेशन सिस्टम में थोड़ी सी ढील देकर मतलब फ्लेक्सिबिलिटी से, नम्य। ठीक, फ्लेक्सिबल का मतलब नम्य भी होता है। थोड़ी सी ढील या फिर नम्यता देकर उनमें बनने वाले प्रोडक्टों की, जैसे होने वाले ऑपरेशन संक्रिया, निरीक्षण संक्रिया तथा अन्य संक्रियाओं को देखने के पश्चात उसे पुनः शुरू कर देते हैं। इसी क्रिया को फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम कहते हैं, या इसी सिस्टम को फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम कहते हैं। ये पूरा जो सिस्टम हम यूज करेंगे उसी को हम क्या कहेंगे, फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम। ठीक, ये तो समझ में आ गया। अब देखिए इसका प्रयोग बड़े पैमाने पर किया जाता है, जैसा कि हम बता ही दिए। अब हम बात करेंगे इस फिगर की, जो आप फिगर देख रहे हैं फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम का। ये फिगर क्या है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्या कहते हैं कि ये जो आपका फिगर है वो रॉ मटेरियल का जो स्टोरेज है उसको दिखा रहा है। यहाँ से हम रॉ मटेरियल को यहाँ कैसे पहुँचा दे रहे हैं, फिर यहाँ से कैसे टेम्पोररी स्टोरेज ले रहे हैं, उन सब चीज़ों को हम दिखाएंगे। देखिए सबसे पहले जो आप रॉ मटेरियल स्टोरेज देख रहे हैं, यहाँ पे जो लिखा हुआ है वो रॉ मटेरियल स्टोरेज है आपका। ठीक, और ये रॉ मटेरियल का फ्लेक्सिबल मैन्युफैक्चरिंग सिस्टम दिखाया गया है। ठीक, यानी कि रॉ मटेरियल को ले करके कैसे सीएनसी मशीन में यहाँ से ले करके पूरा आपको जो जो क्रियाएँ हो रही हैं उन सबको दिखाया गया है। ठीक, देखिए सबसे पहले रॉ मटेरियल से हम क्या रॉ मटेरियल लेते हैं, ले करके उस रॉ मटेरियल से अब जो भी टेस्टिंग करनी होगी टेस्टिंग वगैरह करके फिर हम क्या करते हैं, उसको आगे भेज देते हैं। ठीक, फिर उसके बाद जो कंप्यूटर में ये आप देख रहे हैं लोड स्टेशन सिस्टम जो देख रहे हैं, यहाँ पे आएगा तो फिर जो भी चीज़ें होंगी या फिर जो भी होगा लोड वगैरह जो हमको देनी होगी उसमें, या फिर जो सुधार करने के इस सिस्टम के द्वारा फिर हम कंप्यूटर से कंट्रोल कर लेंगे इसको। ये तीनों क्रियाएं देख रहे हैं, यहाँ पे रॉ मटेरियल, यहाँ पे लोड स्टेशन का मतलब है कि जो भी मतलब स्टेशन सिस्टम में जितने भी प्रकार के कार्य किए जा रहे हैं, ठीक, उनसे संबंधित जो भी चीज़ें हैं जैसे इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जो है वो लोड स्टेशन सिस्टम से
कंट्रोल की जाएगी। ठीक, और कंप्यूटर कंट्रोल जो देख रहे हैं सब पूरी क्रियाओं को कंट्रोल करने के लिए कंप्यूटर कंट्रोल है। ठीक, ये क्या करेगा, देखिए फ्लेक्सिबिलिटी होने के लिए कंट्रोल करना बहुत जरूरी है, अगर कंट्रोल नहीं करेंगे तो फ्लेक्सिबिलिटी उसमें नहीं होगी। ठीक, तो इसी कंट्रोलिंग को हम किससे करते हैं, कंप्यूटर के द्वारा करते हैं। ठीक ना, और यही कंप्यूटर जो है पूरा कंट्रोल करेगा। ठीक, अब यहाँ जो आप देख रहे हैं टेम्परेरी स्टोरेज, ये टेम्परेरी स्टोरेज क्या करता है, जब हम अपने सारे चीज़ों को ला देते हैं। ठीक, टेम्परेरी स्टोरेज देखिए दो प्रकार से होता है, एक तो जो प्रोडक्ट बन रहे हैं उनका टेम्परेरी स्टोरेज, और तो हम रॉ मटेरियल प्रोडक्ट जो जॉब है हमारा उस जॉब को फिट करने से पहले एक जगह स्टोर करते हैं, देखते हैं कि हाँ हमारे सारे जॉब सही हैं कि नहीं। जब सही रहेंगे तो उनको फिर हम आगे क्या करेंगे, यहाँ से आगे भेज देंगे। ठीक, सीएनसी मशीन में, और फिर सीएनसी मशीन से बनने वाले प्रोडक्ट को ले करके हम उसकी जांच करेंगे, और जांच करने के बाद देखेंगे कि हाँ सही है। बीच बीच में देखिए हम देखते रहेंगे कि हाँ कहीं पे कोई गड़बड़ी, यहाँ पे सब चीज़ें चेक कर लेंगे पहले एक बार सारे सीएनसी मशीन में। ठीक, सीएनसी मशीन 1 2 3 आप देख रहे हैं, ये सारे सीएनसी मशीन क्या करें, एक्यूरेसी को ध्यान में रखते हुए लगाया गया है कि कहीं पे कोई गड़बड़ी ना रहे। ठीक, अब जब ये स्टार्ट हो जाएगा सिस्टम, ये सिस्टम स्टार्ट होने के बाद अब जब आपका प्रोडक्ट बन जाएगा उस प्रोडक्ट को ले इंस्पेक्ट करेंगे। इंस्पेक्ट करने के बाद जैसे ऑपरेशंस कर रहे हैं, एक ऑपरेशन हो गया, दूसरे ऑपरेशन को करने के लिए हम अगले जैसे यहाँ पे फर्स्ट ऑपरेशन दे दें कि ये सीएनसी मशीन केवल एक ही ऑपरेशन करेगा, ये दूसरा सीएनसी मशीन दूसरा ऑपरेशन करेगा, ये तीसरा सीएनसी मशीन तीसरा ऑपरेशन करेगा। तो 1 बाय 1 क्या होगा, ऐसे करते हुए ये पहले इधर से इन होगा, फिर इधर से आउट हो जाएगा, फिर होगा, फिर इधर से आउट हो जाएगा, फिर इधर से इन होगा, इधर से आउट हो जाएगा। यानी कि जैसे हम कह दें कि ओनली टर्निंग के लिए हमें किस सीएनसी मशीन में भेजना होगा, तो यह कंट्रोल करके कंप्यूटर बताएगा सीएनसी 1 टाइमिंग 2 मिनट। ठीक, कहेगा टाइमिंग 2 मिनट, अब अंदर जाएगा, ये कटिंग करेगा, कटिंग करने के बाद जब सीएनसी मशीन में टर्निंग क्रिया संपन्न हो जाएगी तो वहाँ से निकलने के बाद फिर सीएनसी 2 में हम भेज देंगे। ठीक, अब सीएनसी 2 में जब जाएगा तो सीएनसी 2 में जो भी क्रियाएं होंगी वो क्रियाएं होने के बाद फिर वो उसको वहाँ से निकालेगा। ठीक, अब जैसे मान लीजिए यहाँ पे टर्निंग हो गया, अब इसके अंदर जब गया तो हमें ग्रूव काटना था, तो ये बोल देगा ग्रूव कटिंग 2 मिनट कंप्यूटर के द्वारा, तो ग्रूव कटिंग अंदर जाएगा और कैसे कटना है वो काट देगा। ठीक, अब तीसरी क्रिया है आपकी ड्रिलिंग। ठीक, तो ये इसमें जाएगा ड्रिलिंग कर देगा, जो भी टाइमिंग होगी उस अब ये भी चीज़ें हैं कि सर तब तो और सीएनसी मशीन 5 क्रिया करनी है तो 5 लगाना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। हम इसमें चाहें तो 2 कर लें, 3 कर लें, हम तो अपने फ्लेक्सिबिलिटी को दर्शाने के लिए फिर फ्लेक्सिबिलिटी को करने के लिए ये किए हैं ना, ऐसा थोड़ी ना है एक ही सीएनसी मशीन से तो हम सब, आप अपने लेथ मशीन पे सब काम कर लेते हैं, करते हैं कि नहीं। आप ड्रिलिंग भी कर सकते हैं, बोरिंग भी कर सकते हैं, टर्निंग भी कर सकते हैं, लेकिन हम चाहते हैं फ्लेक्सिबिलिटी मेंटेन रहे। हम प्रोडक्ट को इसमें देखिए दो चीज़ें हैं, अगर ये केवल एक कार्य करेगा तो जो टूल है वो टूल जो है जिस कार्य के लिए होगा वो कार्य अच्छे से करेगा, और ये जो मतलब जॉब है उस पर अच्छे से कटिंग क्रिया जो भी होनी है होगी। ठीक, फिर उसके बाद दूसरी चीज़ ये भी होगी कि जब ये निकलेगा तो हम उसको देख भी सकते हैं कि हाँ एक क्रिया ऐसी हुई है, अब दूसरी क्रिया हम ऐसे कर लेंगे। ठीक, तो आपको ये भी पता चलेगा कि हाँ अगला वाला प्रोडक्ट जो है उसमें ये गड़बड़ी हो सकती है ना। तो पूरा खराब होने से बढ़िया है थोड़ा सा खराब होगा तो आप क्या करेंगे, उसको सुधार कर सकते हैं। तो सीएनसी 2 में भेजने से पहले आप उसको देख करके फिर उसका जो भी सुधार करना है वो सुधार कर करके आप अंदर भेज देंगे। ठीक, तो इसी प्रकार से हम सीएनसी में भेजते हुए वो क्रिया संपन्न करा लेते हैं, फिर उसके बाद उसको इंस्पेक्ट करके आगे भेज देते हैं। ठीक, जबकि अन्य वाले में देखिए, और हम देखें सबका अलग अलग है, कैट क्या है, कैम क्या है, सीआईएम क्या है, एफएमएस क्या है। और जहाँ तक हमें लग रहा है कि एफएमएस इस बार आ सकता है, क्योंकि एफएमएस 1-2 बार से नहीं आया है। ठीक, पिछले बार सीआईएम शायद आया हुआ था, इस बार एफएमएस आ सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा, फिगर इसका ज़रूर बना लीजिएगा। ठीक, जैसे शुरू में फिगर बनाए थे उस तरह फिगर बना करके आप नीचे लिख सकते हैं कि ऊपर लगे हुए सीएनसी मशीन का क्या कार्य है, नीचे ये रॉ मटेरियल स्टोरेज क्या है, लोड स्टेशन सिस्टम क्या है, कंप्यूटर कंट्रोल क्या है। ठीक, देखिए रॉ मटेरियल स्टोरेज का मतलब समझ ही रहे हैं कि जहाँ से भी हम रॉ मटेरियल उसको स्टोर करने के लिए एक जगह हम स्पेस देंगे, उसी को हम रॉ मटेरियल स्पेस वो कहेंगे, रॉ मटेरियल स्टोरेज कहेंगे। ठीक, लोड स्टेशन सिस्टम का मतलब ये है कि इस सिस्टम में पूरा जहाँ जहाँ जो भी लोड पड़ेगा, जैसे मान लीजिए कि लाइट देनी है, यहाँ इस यूनिट में इतनी लाइट देनी है, इस यूनिट में इतनी लाइट देनी है, वो सब के बारे में जानकारी जो होगी वो आपका लोड स्टेशन सिस्टम से मिलेगा। ठीक, ये जो देख रहे हैं कंप्यूटर कंट्रोल का मतलब ये है कि पूरे सिस्टम को कंप्यूटर द्वारा कैसे नियंत्रित किया जाएगा, वो एक अलग आपका ये अलग सेक्शन रहेगा जो बताएगा कंप्यूटर कंट्रोल। ठीक, और बाकी चीज़ें आप देख ही रहे हैं, ये जो इधर आप देखें लिखे हुए हैं ये रॉ मटेरियल का मतलब नीचे वाला जो एरिया है मतलब रॉ मटेरियल को दिखाने के लिए बताएगा, तो आप लिख भी सकते हैं, इसको नहीं भी लिख सकते, कोई ज़रूरी नहीं है। बाकी जो ये सब चीज़ें हैं इनको
CNC1 क्या है, CNC2 क्या है, CNC3 क्या है। टेम्प्रेरी स्टोरेज का मतलब बता ही दिए कि स्टोरेज को रख करके पहले एक बार चेक कर लेते हैं, फिर उसके बाद आगे बढ़ाते हैं, उसी को हम टेम्प्रेरी स्टोरेज कहते हैं। ठीक, तो चलिए ठीक है, इसको बना लीजिएगा बढ़िया से। फिगर बनाने के बाद इसको लिख लीजिएगा और लिख करके ये कंप्लीट कर लीजिएगा। ठीक, अब आपका FMS खत्म हो गया, अब ग्रुप टेक्नोलॉजी बताना रह गया है, नेक्स्ट लेक्चर पे उसको ही बता देंगे। ठीक ना, तब तक आप लोग इसको कर लीजिएगा, फिगर ठीक है। चलिए ठीक है, तो फिर मिलेंगे अगले लेक्चर पे, तब तक के लिए सब लोग घर में रहिएगा, सेफ रहिएगा। ओके, थैंक यू।